क्या हो अगर आप जिस कफ सिरप को खांसी को रोकने के लिए ले रहे हो आपकी सांस को ही रोक दे। वेल ऐसा ही हुआ है मध्य प्रदेश के छिंदवाड़ा में, जहाँ पर 32 दिनों के अंदर 15 बच्चे डेथ कर गए। इसका कारण एक ऐसा कफ सिरप जिसका नाम कोल्ड्रिप है। फिर जैसे ही सिरप पर जांच बैठाया गया तो पता चला कि इसमें 48.6% डाइथिल ग्लाइकोल डीजी मिलाया गया है, जो कि पूरा का पूरा जहर इतना खतरनाक होता है कि किडनी को बहुत ही कम टाइम में डिस्ट्रॉय कर देता है। और इस केमिकल को इंडियन गवर्नमेंट रूल के अकॉर्डिंग सिर्फ 1% ही मिलाने का परमिशन है। और सबसे हैरानी की बात यह है कि इस सिरप राजस्थान में जुलाई से लेकर अब तक 1.33 लाख डिस्ट्रीब्यूट हो चुका है। और सबसे डिस्टर्बिंग बात तो यह है कि मेडिसिन टेस्टिंग में 40 बार फेल हुई थी, उसके बाद भी डिस्ट्रीब्यूट की जा रही थी। वैसे इस कफ सिरप को बनाने वाली कंपनी का नाम काइसन फार्मा है, जिससे अब इंडियन गवर्नमेंट